वो मेरे चहरे की मुस्कान की पीछे चुपे उदासी को पलभर में जान लिया करते हैं ना जाने कैसे अपनी बातों से मुझे रोते रोते हसा दिया करते हैं अकेली रहू कभी तो उनकी परचाई तक मेरी हिफाज़त करती है आज मैं जो भी हूँ जैसी भी हूँ मानो उन्हीं की देगू मेरी बोलने की तहजीब में वो है मेरी बोलने की तहजीब में वो है मेरी हर अंदाज और अदबे मसलिश में में वो है में छुपे हुए हुनर को परक कर निखाने वाले भी वो है और मेरी हकीकत से परीशे करवाने वाले भी वह है, हाँ वो पहला प्यार है मेरी, हाँ वो मा है मेरी कुछ अलग सा रिश्था होता है मा और उनके बच्चे का, ऐसा ही मेरा और मेरी मा का भी रिश्था है, कभी खट्डा तो कभी मीठा सा तो उसी के पर मेरी poetry है, हाँ वो मा है दूर रहती हूँ उनसे, पर उनको हर चीज की भनक पड़ जाती है हैरानी तो तब होती है मेरे को, बिमार हूँ या रागवर हॉस्टल में रोई हूँ वो बात भी उनके सपनों में आ जाया करती है हाँ, वो मा है जो हमें हमसे भी जाधा समझा करती है बाहर से आऊँ घर पर देर से, वो मुझे हमेशा दर्वाजे की बाहर Talent पाई मिलती है खुद की साड़ी खरीते हुए महीने बीर जाते हैं पर मेरे कपड़े खरीबने के लिए उनके पास हमेशा पैसा हुआ करते है हाँ वो मा है जो खुद को गरीब कर अपने बच्चे को अमीर मना दिया करती ए एसा नहीं है कि हम एक दूसरे के बताता करते हैं ना मैं अपने आइसासों को न से बया करती हूं और ना ही वो अपने दर्द को मुझसे बाटा करती है वो तो हम ही एक दूसरी की आखों को पड़ दिल के जज़बातों को समझ लिया करते हैं पिता और बच्चों के जगड़ों में अकसर बीच में फस जाया करती है एक तरफ पती की गुस्य को संभालती है तो दूसरी तब बच्चे की नखरों को पर दोनों के जजबातों को बड़ी बेखुबी से एक दूसरे रख पहुचाया करती है हां वो मा है जो समात से मिले दर को अपने तक समेट कर अपने तक समेट लिया करती है सिर्फ अपने बच्चों के सामने खस्ता हुआ चेहरा दिखाने के लिए तो लास्ट कुछ अपनी मौम के उपर ही बोलूँगी कि मा पहला प्यार मेरी आप ही पहली पहचान मेरी आपकी ही तो परच्छाई हूं मा आप आपका ही साया मा हाम आना थोड़ी सी मैं जिद्धी मा कभी नादान तो कभी हूं चिड़ चिड़ी मा पर एक बात आपसे कह सकती हूं मा इस रंग बदलती दुनिया में निस्वार से जो प्यार करें आपकी सिवा दूसरा कोई नाम ना गर मेरे पास हो कुछ भी ना गर मेर काम सुनते ही आपका सरफक्त से उंचा हो जाए ऐसा मैं कुछ काम करूंगा